आज हमारे पास रिपेयरिंग करने के लिए जियो का कीपैड मोबाइल है जिसमें प्रॉब्लम है चार्जिंग कनेक्टर का। तो चार्जिंग कनेक्टर का प्रॉब्लम के फ़ोन को किस तरह से ठीक करते हैं आज की इस वीडियो में आप लोग को बताता हूँ। गाइस फ़ोन को मैंने ओपन किया, ओपन करके देखा गाइस इसमें जो चार्जिंग कनेक्टर लगा हुआ था वो पूरी तरीके से नया था। कस्टमर ने किसी शॉप से इसको रिप्लेसमेंट कराया था, पर ये जो है चार्जिंग का लोगो शो कर रहा था पर फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा था। तो गाइस ये मेरे पास रिपेयर करने के लिए लेकर आया। तो गाइस मैंने चार्जिंग कनेक्टर निकाल के देखा तो उसकी जो DPDM की लाइन होता है वो ट्रैक उखड़ गया था। उन्होंने चार्जिंग कनेक्टर को प्लस माइनस से सोल्डिंग कर दिया था। इस वजह से जो है ये फ़ोन चार्जिंग का लोगो शो कर रहा था, फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा था। कभी भी गाइस अगर आप लोग जियो कीपैड मोबाइल का चार्जिंग कनेक्टर रिप्लेसमेंट करते हो तो आपको जो चार्जिंग कनेक्टर के पीछे की पॉइंट होता है उसे अच्छी तरीके से सोल्डिंग कर देना है। अगर ट्रैक मिसिंग हो गया तो आपको जम्फर मार देना है, तो ही जियो कीपैड मोबाइल चार्ज होएगा, नहीं तो नहीं होएगा। तो मैंने इसमें सिर्फ चार्जिंग कनेक्टर के पास जम्फर मारा और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब